जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अभी तबीयत मेरी बहुत अच्छी है। 2 साल से मैं इस परेशानी में, जो हराम मगज़ की नस है इसकी प्रॉब्लम थी, तो इलाज मतलब बहुत करवाया है। चकवाल से भी, रावलपिंडी में भी आए हैं, दम दरूद भी करवाया है। तो अभी जो इत्मीनान है, जो ज़हनी सुकून है, जो आराम आ रहा है, जो ये आपके वसादत से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतरी आ रही है। मेरा ज़हन बिल्कुल मुतमईन है कि अभी जो ट्रीटमेंट मेरी चल रही है बहुत अच्छी चल रही है। मेरी यही गुजारिश है कि जो पेशेंट अल्लाह की तरफ से जो परेशानी आई है वो यहाँ आएँ और आके अपना इलाज कराएँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अफाका होगा, बहुत बेहतरी आएगी। मैं तो मुतमईन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।